मैं डॉक्टर बिमल छाजेड़ आज आपको एक और नई बात बताने आया हूँ। जो लोग भी कोरोना से ठीक हो गए पर ठीक हुए हैं, कुछ अर्ली स्टेज में ठीक हो गए, उनको तो ख़ास प्रॉब्लम नहीं आती है, पर कुछ 10-12 दिन के बाद ठीक होते हैं, तब उनके पास अगर लंग्स की इन्वॉल्वमेंट हो चुकी है, न्यूमोनिया हो चुका है, गले में इन्वॉल्वमेंट हो चुका है, तो एक कंप्लेन आती है ड्राई कॉफ, खांसी आना, सूखी खांसी आना। और उस वक्त क्या होता है, गले में खराश हो जाती है, हंसते जाओ तो खांसी आता है, बोलने जाओ तो खांसी आती है, लोगों के सामने कैसे लगता है, और कोई खांसता भी है तो लोगों को तकलीफ़ होती है कि देखो ये कितना तकलीफ़ में है। तो ये ड्राई कॉफ बहुत कॉमन है कोरोना के बाद। कितने दिन तक चलता है? करीब 1 से 2 महीने तक ये ड्राई कॉफ चल सकता है। आदमी बोलता है सर होता क्यों है? होता है इसलिए कि जब कोरोना के जो वायरस होते हैं वो जब पेट को अफेक्ट करता है, जब वो हमारे थ्रोट को अफेक्ट करता है, थ्रोट के सेल्स को अफेक्ट करता है, तो वहाँ पे नर्व्स भी होते हैं और वो नर्व्स को अफेक्ट कर जाता है और वो नर्व्स को हिलअप होने 1-2 महीना लग जाता है और वो नर्व सेंसिटाइज हो जाता है। उस वक्त खांसी करो, ड्राई कॉफ होने लग जाता है, कुछ गले का कुछ आवाज़ हुआ और उसमें ड्राई कॉफ होने लगता है। तो ये ड्राई कॉफ का एक प्रॉब्लम होती है। और अगर कोई को न्यूमोनिया ज़्यादा हो गया तो सांस फूलना भी लंग्स का एक प्रॉब्लम हो जाता है। और कुछ लोगों को आवाज़ आती है, वीज़ आती है, जिनको स्पेशली एस्थमा, ब्रोंकाइटिस है, उनको होता है। निमोनिया थोड़ा एडवांस स्टेज तक पहुंच गया, उनको होता है। तो इसमें करना क्या है? याद रखिएगा, इस वक्त लंग्स में थोड़ा फाइब्रोसिस भी होता है, उसके वजह से भी सांस फूलता है, उसके वजह से भी तकलीफ़ होती है। ऑक्सीजन सैचुरेशन आप ज़रूर चेक करते रहिए इस दौरान में जब भी खांसी उसी है। और अगर खांसी बढ़ती है तो सीटी स्कैन, निमोनिया चेक करने के लिए एक बार और क्या करना हो सकता है। बाकी आपको जो जो चीज़ करना चाहिए वो एक बात बता दूं, एक तो शहद को चाट के लेना है। शहद और तुलसी का पत्ता और शहद डाल के भी उसकी जो जूस है उसको भी चाट के ले सकते हैं। उससे गले में सूदिंग होती है और उससे काफ़ी रिलीफ मिलती है। कफ सप्रेशन भी दिया जा सकता है। कोडीन करके एक सिरप होता है जिसको दिया जा सकता है कफ सप्रेश करने के लिए अगर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो। कुछ लोगों को म्यूकोलाइटिक देते हैं। म्यूकोलाइटिक मतलब कफ को पतला करके निकाल देने के लिए, और इस तरह के बहुत सारे म्यूकोलाइटिक सिरप मिलती है जो आपका कोई भी फिजिशियन दे देगा। अगर वीज़ हो रहा है, वीज़ मतलब आवाज़ हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रहा है, तो ब्रोंकोडायलेटर, डेरिफाइलिन वगैरह ब्रोंकोडायलेटर दिया जा सकता है। तो ये सब दवाइयाँ आपके डॉक्टर्स को बोलेंगे तो वो दे देंगे। पर आपके तरफ से आप एक प्राणायाम ज़रूर करिएगा, डीप ब्रीदिंग का अभ्यास कीजिए, बहुत स्लोली प्राणायाम करिएगा, ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है। प्राणायाम जितना करेंगे गले को उतना सूदिंग होगा और धीरे धीरे गला भी इम्प्रूव करेगा। और ये याद रखिए, हाँ, स्टीम इन्हेलेशन लेना ना भूलें। हर दिन सुबह, दोपहर, शाम स्टीम का इन्हेलेशन दीजिए, उससे गले को काफ़ी राहत मिलती है। तो ये याद रख के रखिए कि ये तकलीफ़ आएगी कुछ लोगों को और तकलीफ़ चलेगी, पर 1-2 महीने में ठीक हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं महीने भर में भी ठीक नहीं हो रहा तो एक एंटीबायोटिक का कोर्स भी लिया जा सकता है, और अगर उसके बाद भी है तो फिर आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए। पर मैं जानता हूँ ये कोरोना के बाद ड्राई कॉफ बहुत कॉमन है और ये अपने आप ठीक होने वाली है, इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं डॉक्टर बिमल छाजेड़ हूँ, हार्ट का ट्रीटमेंट करता हूँ बिना बाईपास, बिना एंजियोप्लास्टी। करीब 100 सेंटर हमारे साउल हार्ट सेंटर का इंडिया भर में है, और हर जगह हम लोग हार्ट के पेशेंट्स को एजुकेट, खाना पीना, रहन सहन बदल के हार्ट का ट्रीटमेंट करते हैं। आप ज़रूर हार्ट के बारे में कोई को भी हम लोग के बारे में बता सकते हैं, और हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। बहुत सारे लोग हैं जिनको तकलीफ़ है और कोई बताने वाला नहीं है, तो उनके लिए वीडियो मैंने बनाया है। थैंक यू सो मच। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, आपको मिलते रहेंगे।